हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम करेंगे ओनली शॉटगन चैलेंज क्लैश स्क्वाड में। हम अपने दोस्त को बुलाते हैं। यार सारे तो खेल रहे हैं, कुछ नहीं होता, हम ऐसे स्टार्ट करते हैं। अभी वो हो जाएगा। अरे यार ये तो उल्टा हो गया। कुछ नहीं होता, हम ऐसे खेलते हैं। मैच ही नहीं आ गया। तो दोस्तों अभी शुरू में हम शॉटगन नहीं ले सकते, इसलिए जीवन नेट ही लेनी पड़ेगी, क्योंकि जीवन नेट हमको अच्छी लगती है। अरे यार मर गया यार, कुछ नहीं होता। हम किसी और को देखते हैं। ये कौन है? दोस्तों प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब और हमारी वीडियो को भी लाइक कर देना, और हमारे इंस्टाग्राम चैनल को फॉलो कर देना। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी गई है, और हमारे डिस्कॉर्ड को भी जल्दी से जाके ज्वाइन कर लेना। हो रहा बंदा। भाई जल्दी, यस विक्ट्री हो गई, अच्छी बात है। अब हम लेंगे शॉटगन। भाई शॉटगन ले लो। है ये बंदे ने ले ली शॉटगन, अच्छी बात है भाई, तुम मेरे दोस्त हो। शॉटगन में कभी भी साइलेंसर नहीं लगता, ऐसा क्यों? स्क्वाड के साथ चलते हैं, साथ में चलेंगे। भाई नॉक हो गए तो कौन? युवराज। यस अच्छी बात है। 17 हेल्थ छोड़ी मेरी, कुछ नहीं होता। अब हमारे पे शॉटगन है तो हम ग्लू वॉल और ग्रेनेड खरीद लेते हैं। हाय यार, दो बंदे मार रहे हैं, कुछ नहीं होता। ये कौन है? ये है हासिफ भाई। लाइट ठोक देते हैं इनको, क्योंकि अच्छा खेल रहे। ओ भाई मरे, MP40 से मार दिया। MP40 डैमेज वैसे बहुत देती है।
अगर यहाँ पे मेरा स्क्वाड होता ना तो सब मरते। दोस्तों जल्दी से लग जाके वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। ये कौन है? 14% हेल्थ तो छोड़ी। मल्लू लाल सारे। ओ भाई मारो मारो, नहीं नहीं मारो। शॉटगन लेंगे, 2 गोली वाली डैमेज बहुत करती है इसे, और इसकी रेंज भी बहुत ज़्यादा है। दोस्तों हमारे इंस्टाग्राम चैनल को जल्दी से फॉलो कर देना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी गई है। ले लो भाई, जिसको मशरूम लेना है ले लो। मशरूम किसको लेना है? ले लो भाई, जिसको लेना है भाई। दोस्तों जिसको ये वीडियो अच्छी लगी वो प्लीज़ लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। हाय हाय, किसने किल चोरी कर लिया? हाय हाय यार, 2-2 को नॉक कर रखा था यार, रिवाइव हो गया तो यार ये डिफीट जाएगा, कुछ नहीं होता। वाओ क्या नाम है बंदे का। मारो भाई मारो, मार दो भाई, मुझे मार दो, जल्दी मारो। क्या रिवाइव हो गए, सब तो रिवाइव हो गए। हाँ अच्छी बात है, मर गया मैं। ये कौन बचा है? ये फाइट फेयर। ओ भाई बंदे ने AWM से शॉट दिया था। फमास ले ले भाई, दोनों लॉन्ग रेंज की गन ले रखी है बंदे ने भाई। इन आउट कर रहा है इसको। अबे ग्लू वॉल लगा ले भाई, मार दे भाई। ग्रेनेड है तो फेंक दे, बढ़िया रहेगा तेरे लिए। हम लोग ये शॉटगन इस बार हमको विक्ट्री करवानी नहीं होगी, क्योंकि ये लास्ट राउंड है। हम राउंड 6 है। क्लॉक टावर है, क्लॉक टावर मस्त।
दोस्तों हमारे इंस्टाग्राम चैनल को फॉलो कर देना और हमारे जल्दी से जाके हमारे डिस्कॉर्ड को ज्वाइन कर दो। नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। ये कौन? अबे यार ग्रेड। यार मेरे को गन नहीं लेनी। ओए ग्रेनेड फेंक रहा है। ऊपर से आया है ग्रेनेड। भाई मरियो ना बस। ओ भाई मोटा। दोस्तों अब हमारा बुझे हो गया है। ओके मास्टर मैं ही हूँ।